नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का फार्मासिस्ट राघव और आज हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं। अगर आपके बच्चे के सूखी खांसी है और वो बहुत परेशान रहता है क्योंकि सूखी खांसी में ज़्यादा दिक्कत होती है, मलगम बाहर नहीं आता है और सूखा धसका लगता रहता है, जिसकी वजह से ये रात में ज़्यादा होती है और जिसकी वजह से आप भी बहुत परेशान रहते होंगे। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसे ही अमेजिंग और बेहतरीन सिरप के बारे में जो कि प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, डॉक्टर्स द्वारा यूज़ किया जाता है बच्चों में सूखी खांसी के लिए। और ये पीडियाट्रिक्स का एक फेवरेट कफ सिरप बोल सकते हैं, जिसका नाम है एलेक्स जूनियर। अडल्ट्स में एलेक्स जो आता है वो अडल्ट्स में भी आता है, शुगर फ्री भी आता है, उसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो ये उसी का ही आप कह सकते हैं जूनियर वर्जन है और इसका भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अगर आपके बच्चे को सूखी खांसी है और आपके पीडियाट्रिक ने अगर ये प्रिस्क्राइब किया है तो। अगर इसके डोज की बात करें तो दोस्तों इसे 2 से 5 ml के बीच में दे सकते हैं। बच्चे की एज, वेट, इन सारी चीज़ों पर डोज हमेशा डिपेंड करता है, तो ये हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह पर ही लें। आपके बच्चे को डॉक्टर ने जो डोज दिया है उसी डोज को हमेशा आपको अपने बच्चे को देना चाहिए। और अगर हम बात करें क्या इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, तो दोस्तों बेसिक साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कफ सिरप के ज़्यादातर होते हैं। सेडेशन जैसा लगता है, स्लीपीनेस जैसी लग सकता है या फिर ड्राउजीनेस जैसी फीलिंग आ सकती है। अगर ऐसा कुछ भी आता है या इसके अलावा कुछ भी होता है तो इसका डोज बंद करके तुरंत अपने पीडियाट्रिक डॉक्टर से कंसल्ट आपको ज़रूर करना चाहिए। तो दोस्तों आशा करते हैं मैंने आपका इसमें सारे डाउट क्लियर कर दिए हो। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर परचेज़ कर सकते हैं। ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।